इन दिनों हमारे आसपास खांसी, जुकाम, सर्दी के, बुखार के मरीज काफ़ी संख्या में देखने को मिल रहे हैं। हालाँकि मार्च, अप्रैल के समय में मौसम बदलने के चलते खांसी, सर्दी, जुकाम, बुखार के मरीज देखने को मिलते हैं, लेकिन इस बार कुछ थोड़ा-सा अलग इसलिए है कि जो खांसी है वो लंबे समय तक रह रही है और खांसी 3 हफ्तों से ज़्यादा समय तक लोग रह रही है और तमाम दवाओं को लेने के बावजूद जो जल्दी से उनको आराम मिलना चाहिए था, वो नहीं मिल पा रहा है। तो एक जो देश में इस समय बात हो रही है एसपीएन2 वायरस का ही वो एक सबटाइप बताया जा रहा है। तो उसके बारे में जानकारी के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अजीत सिकरवार जी, जो कि पूर्व में नियति हॉस्पिटल मथुरा और रामकृष्ण मिशन वृंदावन में अपनी सेवाएं दे चुके हैं। कोरोना काल में आपने ओपीडी चलाकर कोविड मरीजों के लिए बहुत सराहनीय कार्य किया था, सेवा कार्य किया था। अब वर्तमान में मुक्तेश्वर स्थित जयवंश क्लिनिक में आप सेवा दे रहे हैं। डॉक्टर आपका बहुत स्वागत है। नमस्ते, धन्यवाद। हम जानना चाहेंगे डॉक्टर साहब, जो अभी इस वायरस की बात जो की जा रही है एसपीएन, तो ये क्या है, क्या लक्षण है इसके और कैसे मिलता जुलता है वायरल होता है? जैसे कि आप देख ही रहे हैं कि मौसम में बदलाव हो रहा है, धीरे धीरे करके ठंड से गर्मियाँ स्टार्ट हो रही हैं, तो ये यही समय होता है जो एक इन्फ्लुएंजा वायरस है वो एक्टिवेट होता है। मौसम गर्मी से की तरफ जाता है तो इन्फ्लुएंजा वायरस से स्टार्ट होता है। तो ये और इस इन्फ्लुएंजा वायरस में हर साल देखा गया है कि जेनेटिक म्यूटेशन होते हैं, तो उसकी कई सारी फॉर्म चेंज हो के आती रहती है। तो जो आप इस साल देख रहे हैं H3N2, जो एक इन्फ्लुएंजा टाइप ए का एक सब टाइप ही है, उस तरह के काफी केसेस धीरे धीरे करके बढ़ना स्टार्ट हो रहे हैं। तो ये एक तरह का वायरल ही है जो हर साल होता है, लेकिन इसमें म्यूटेशन के कारण कुछ ना कुछ बदलाव होते हैं और उसकी सीवियरिटी धीरे धीरे करके बढ़ती भी है। तो इस साल जो देख रहे हैं हम H3N2 का जो एक पैंडेमिक जैसा स्टार्ट हो रहा है, तो वो इसी तरह का ही एक वायरस है। तो सर अभी कोविड होकर के चुका है, बहुत से निकले हैं, तो बताया जा रहा है कि कोविड से मिलता जुलता है वायरस है, तो क्या मतलब वही है जो उसके लगभग दूसरा टाइप है, बिल्कुल उससे अलग है? ये दोनों एकदम अलग हैं। कोरोना वायरस एक अलग तरह का वायरस है और ये जो अपना इन्फ्लुएंजा वायरस है ये एकदम अलग वायरस है। हाँ, इन दोनों के सिम्टम्स कुछ कुछ क्या लगभग 80% सिम्टम दोनों के सेम है। तो और उसका जो दोनों का फैलने का तरीका है, जो ड्रॉपलेट का जो ड्रॉपलेट से ट्रांसमिट होता है, तो दोनों का फैलने का तरीका एक है, कुछ सिम्टम एक है, तो उस तरीके से लोगों को एक जैसा लग रहा है कि दोनों का वायरस का टाइप एकदम अलग है। तो सबसे क्या लक्षण है, कैसे नहीं? जैसे कि हम देख रहे हैं कि अगर कोई इन्फ्लुएंजा से इन्फेक्टेड हो रहा है तो उसको स्टार्ट होगा हाई ग्रेड फीवर होगा, काफी तेज बुखार आएगा, 102 103 तक बुखार आएगा, खांसी स्टार्ट हो जाएगी, सूखी खांसी स्टार्ट होगी, गले में खराश स्टार्ट होगी, नाक बहना स्टार्ट हो सकता है, तेज सर में दर्द हो सकता है, कुछ लोगों में उल्टी होना, दस्त होना, ऐसे भी सिम्टम आ रहे हैं। लेकिन मेन सिम्टम है तेज बुखार, खांसी, गले में खराश, नाक बहना, शरीर में दर्द, सर में दर्द, इस तरह के सिम्टम देखने को मिल रहे हैं। ये मौसमी वायरल बुखार होता है, उससे कैसे आप इसको लेते हैं? तो जो देखा जाता है बीच बीच में जो मौसम बदलता है, तो उसमें भी 2-3 दिन का लोगों को फ्लू लाइक सिम्टम हो जाते हैं। हल्का सा बुखार आ गया, सो एक बॉडी में पेन हुआ, हल्का सा नाक वही, बस 2-3 दिन में जो कि सिम्टम ठीक हो जाते हैं। लेकिन इन्फ्लुएंजा के जो सिम्टम है 5 दिन तक 7 दिन तक बुखार आ रहा है, लंबे समय तक सिम्टम रह रहे हैं, उससे बुखार लंबा रह रहा है। खांसी है, 2 सप्ताह 3 सप्ताह तक खांसी चल रही है, खांसी ऐसी हो रही है कि पेशेंट कंप्लेन कर रहा है कि मेरे तो फेफड़े फट के बाहर आ जाएंगे, कंप्लेन कर रहा है कि मेरे खांसी करते करते मेरे पेट की नसें खिंचने लगी। तो दोनों की जो कॉमन कोल्ड है और जो इन्फ्लुएंजा का जो सिम्टम है उसमें यही अंतर है कि इसकी थोड़ी सी सीवियरिटी ज्यादा है। जो कॉमन कोल्ड की होती है वो नॉर्मली 2-3 डेज में सेल्फ की कॉमन फ्लू ही है। डॉक्टर अभी इसके कोई टेस्ट वगैरह आप करा रहे हैं? अभी तो यही है कि अभी पेशेंट जो आना स्टार्ट हुए हैं माइल्डली कैटेगरी के पेशेंट हैं। जैसे अभी थोड़ा सा उनकी हम यही रखते हैं कि सिम्टम के अकॉर्डिंग थोड़ा उनको पैरासीटामोल प्रेस्क्राइब करना और थोड़ी एंटी एलर्जी कफ सिरप वगैरह प्रेस्क्राइब करना, तो इस तरह से ही हम थोड़ा ट्रीटमेंट स्टार्ट कर रहे हैं। अभी तो टेस्टिंग इतनी स्टार्ट नहीं हुई और इतना कोई सीवियरिटी का पेशेंट हमें कोई मिला नहीं है कि जिसको हम बहुत एग्रेसिवली ट्रीट करें या एग्रेसिवली इवेलुएट करें। तो सिम्टोमेटिक पेशेंट आ रहे हैं तो उनको उसी अकॉर्डिंग इलाज दिया जा रहा है।
इसमें डॉक्टर साहब जैसे आप कह रहे हैं कि वायरल है लेकिन माइल्ड उसमें है उसमें क्या जैसे कि सामान्य बुखार से अगर उसे लगता है कि खांसी इस तरीके की है तब बता रहे हैं कि बीमार है बहुत ज़्यादा तो उसमें क्या उसको सावधानी रखनी चाहिए खान पीने में क्या करे और यही सावधानियां देखा है कि उसने जैसे कि उसे थोड़ा सा बुखार स्टार्ट हुआ जुकाम स्टार्ट हुआ तो वो घर में वो अपना पैरासीटामोल मेडिसिन ले सकता है और उसके साथ सिट्राजिन की टैबलेट ले सकता है कफ सिरप ले सकता है लेकिन अगर वो सिम्टम हट रहे हैं तीसरे दिन भी पेशेंट को आराम नहीं मिल रहा है और फीवर हाईग्रेड हो रहा है तो वो तीसरे दिन के बाद अपना मतलब डॉक्टर का उसे परामर्श लेना बहुत जरूरी है फौरन डॉक्टर से कॉन्टेक्ट करें और उसे अपनी सारी दिक्कतें बताएं और अकॉर्डिंगली उसका ट्रीटमेंट और अच्छी तरह से हो पाए। डॉक्टर संक्रामक बीमारी हाँ ये एक ड्रॉपलेट से ही स्प्रेड होता है खांसी करने से होता है जैसे कि मैंने खांसी किया वो उसके पार्टिकल जो ड्रॉपलेट है पार्टिकल है वो किसी को इनहेल कर रहा है कोई उसे सांस में ले रहा है या फिर कहीं वो किसी सरफेस पे आ गए और सरफेस से किसी ने हाथ लगा के अपने मुंह पे लगाया तो वो ऐसे करके एक दूसरे से स्प्रेड होता है। तो जैसे कि अगर परिवार में किसी एक वजह से क्या क्या करना है बस यही है कि अगर घर में है किसी को सावधानी के तौर पे जैसे घर में किसी को हो रहा है तो यही है कि वो जिसको है खांसी वो अपना मास्क का इस्तेमाल करे पहले बार बार हाथ धोए। मतलब एक चीज और है कि जैसे कि 3 से 4 हफ्ते तक अगर खांसी रहती है आमतौर पर बताया जाता है कि उसको लेकर भी बहुत ज्यादा है कि लंबे समय तक खांसी है क्या कहना चाहिए बहुत अंतर है क्या खांसी हाँ तो देखा गया है कि हाँ जैसे कि जो स्टैंडर्ड जो हम टीवी में एड भी देखते हैं जो सरकार द्वारा प्रेषित होते हैं कि 2 सप्ताह से ज्यादा की खांसी टीबी हो सकती है जो हमें हर को जो सरकार बताती है तो उसमें हाँ लोग परेशान हो जाते हैं 2 सप्ताह से खांसी नहीं होती है टीबी हो सकती है एक्सरे कराया जाए बलगम की टेस्ट कराया जाए तो उसमें वो टीबी की उस तरह की जांचें होती हैं लेकिन इसमें क्या होगा कि इसका सिम्टम थोड़े से एग्रेसिव होंगे मतलब थोड़े जल्दी होंगे और उससे थोड़ा सा काफी डिफरेंस किया जा सकता है टीबी में पेशेंट को खांसी बलगम वाली होगी बलगम में खून आ सकता है लेकिन इसमें ऐसे सिम्टम नहीं है इसमें ज्यादातर सूखी खांसी लंबे समय तक रहने के चांसेस ज्यादा है। ये ऐसी है जो वायरस अगर कोई इससे ज्यादा अभी तो आप बता रहे हैं नहीं तो अगर इसमें आगे कोविड में बदलने की भी चांसेस रहते हैं नहीं इसमें यही है कि कुछ केसेस साथ के साथ कोविड के भी आ रहे हैं कुछ केसेस मतलब अब गवर्नमेंट ने भी रैंडम चेकिंग स्टार्ट कर दी है कि कुछ केसेस कोविड के भी आ रहे हैं लेकिन वो दोनों चीजें अलग है कोविड पे तो काफी कंट्रोल किया जा चुका है और धीरे धीरे करके काफी केसेस ना के बराबर है लेकिन अभी इन्फ्लुएंजा का ही ज्यादा है और कुछ कुछ केसेस आते हैं रैंडमली आ रहे हैं कोविड के लेकिन वो इतना नहीं है अभी बहुत पहले से काफी कंट्रोल है तो ये संक्रामक रोग बताया गया है अभी कोविड की 17 डोज मिल रहे हैं तो 17 डोज लगवाते समय क्या सामने नहीं चलेगा खासकर की गर्मी वाली तो बस यही है कि आप कोई भी वैक्सीन लेते हो तो उस समय आपको एक्टिवली बुखार नहीं आना चाहिए ऐसा नहीं होना चाहिए कि मुझे बुखार आ रहा है मुझे खांसी हो रही है और मैं जाके कोई भी तरह का टीका लगवा लूँ चाहे कोविड का हो चाहे कोई भी वैक्सीन हो उस समय वैक्सीन लगवानी नहीं है आपका बुखार सारे सिम्टम खत्म हो जाए उसके एटलीस्ट 2 वीक के बाद ही कोई वैक्सीन का इस्तेमाल होना चाहिए। तो टीवी मरीज जो होते हैं वो श्वसन तंत्र जो होता है या पता है फैलने वाली बीमारी उनको क्या सावधानी बस यही है कि टीबी वाले मरीजों को यही सावधानी रखनी है कि मास्क का इस्तेमाल ना मास्क का इस्तेमाल करें और भीड़ भाड़ वाली जगह पे जाने से बचें है ना बाहर जा रहे कहीं मास्क लगाएं और अपना खान पान अच्छा रखें इम्यूनिटी अच्छी रखें तो इन सब से बचाव किया जा सकता है। जी अभी हमारे साथ डॉक्टर साहब ने बताया कि कोविड और H3N2 वायरस ये दोनों में काफी अंतर है और वायरस की सामान्य जो वायरल बुखार है उससे थोड़ा सा उसमें अंतर है कि लंबे समय तक नहीं रहेगा लेकिन कोविड से लेकर तो लोग कह रहे थे कि कोविड जैसी ये दोबारा से महामारी तो नहीं है हालांकि ये गंभीर स्थिति अभी नहीं है लेकिन फिर भी अगर आपको बुखार 4 से 3 के बाद भी बता खांसी भी बनी हुई है तो आप डॉक्टर से परामर्श ले सकते हैं ऐसे ही अन्य कुछ जानकारी आपसे फिर मिलेगी।